इस्लाम में से तसव्वुफ को निकाल दिया जाए तो पीछे मुनाफकत रह जाती है इस्लाम का मतलब है ये क्या है रूह कुरान है रूह इस्लाम है और इसको जिन्होंने माना जिन्होंने जाना वो आम बंदे नहीं हम उनको कहते हम कहते हैं मजहरे खुदा ना कसारा पीर कामिल आम बंदा का नहीं कहते उनके मजारों पे चले जाए ताता बना हुआ है लाखों दुनिया फैल पा रही है आज से नहीं दस सदियां गुजर गई कितना साल हो गया दस एक हजार साल रसूल पाक को दुनिया से गए हुए कितना साल हुआ था उसमें चार, चार। सौ साल चार। और आज कितना साल हो गया साढ़े चौदह सौ साल तो ये गुरबे नबूवत का जमाना है डॉक्टर अली बख्श अली हजमी रहमतुल्लाह अलैह

अब्दुल्ला हो गए ये सारे अपने जमाने के पी थे कुरान मजीद के तीस सफारे इनको याद होते थे इनके सीने में कुरान होता था रसूल पाक की हजारों हदीसें याद होती थी सर्फ नाह फलसफा मंतक फिका असूल फिका कौन सी बात थी जिसका इनको नहीं पता होता था जब ये सारा कुछ हासिल कर लेते थे तो जाकर मुझसे निकाम के पैरों में सर रख देते और वो सब हो जाते सुमन पकमन हो जाते थे क्यों क्योंकि बा अदबीम बेअबेम अदब, बे अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में तो बा मौलानूम रही खुदा तौफीक तो अदब अल्लाह से हमेशा अदब की तौफीक मांगते हो क्या मांगा करो अदब की तौफीक मांगा करो कि बेअदबी जो है वो शैतान बना देती है बेअदबी अजाजी को इमरीज को शैतान महदूत बना देती है सी बेअबे अदब, बे अदब पहला करीना है खुदा अदब क्यों क्यू बेअब महरूम शुद्ध इसलिए अदब की तोफी मांगो कि बेअब हमेशा अल्लाह की फजल करम से महरूम होता है महरूम रह जाता है कि मैंने जितने नाम लिए औलिया कराम के इनको पुरान नबी अलिया अल्लाह कहता है है। इनको नहीं कहता। क्या? बल्कि अल्ला ने इनको नहीं कहा बल्कि अल्लाह कहा है तो ये रखो अल्लाह के दोस्तों पर अल्लाह के वलियों पर ना कोई खौफ है और न कोई ना इस दुनिया का ना अगली दुनिया का नबर का नशर का न आखरत का क्यूँ कि अल्लाह इनसे इतना राजी हो गया अल्लाह फरमा तला उनके हाथ बन जाता हूँ मैं इनकी जुबान बन जाता हूँ जिससे बोलते हैं मैं इनके कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनते हैं मैं आंखें बन जाता हूँ जिससे देखते हैं तो जब सारा कुछ ही बन गया तो फिर वो डेड बॉडी ना हुई वो मतलब खुदा के अजूर का मतलब हो गया तो इसीलिए उसको मरकज है हजारों का जल्दी याद कैसे हजारों का वहां पर कुंभ बने तो नहीं हमने नहीं देखे वहां पर तो जाते हैं वहाँ जानवर कव्वे कुत्ते मिल रहे होते हैं इन हस्तियों के बार गाँव हमें अगर जाना हो तो आप जूता पहन कर नहीं जा सकते चार। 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 जूता उतार कर बावजू होकर होकर हाजिर होना होता है क्योंकि वहां खुदा बस रहा है ये दर मुस्तफा है क्या है दर मुस्तफा है दर खुदा है वहां पर जो कुछ भी मिल रहा है खुदा दे रहा है

ये जहाँ चीज है क्या लोहो कलम तेरे अल्लाह ये खुदाई कलमदान शाही कलमदान मैं तेरे आगे रख दूंगा ये लोहो कलम जिससे पूरी कायनात का जहाँ क्या चीज़ है, है। लोह कलम तेरा है तेरा कहना मेरा कहना वो दो है तूने दे दिया मैंने दे दिया यही बात है फ़र्क है उनको पुराने मजीद उनको जाओ वो इनकी, तो इनकी आंखों को अपनी आंखें कह दो इनकी जुबान को अपनी कह दो इनके पैरों को अपने पैर कह रहा है तो फिर फर्क कहाँ रहा और इसकी तशरी कर रहे हैं मसनुबी शरीफ के अंदर मसनुबी शरीफ वो किताब है जिसको क्या कहते हैं पहल हुई फारसी के अंदर पुराने मजीद अल्णा। अल्णा। इस को का तर्जमा आपने अपना पीर कहा लिखा अखबालियात भरी पड़ी जबा जबा तो है जगह जगह समझते हैं पीरूमी खातरा अक्सर कर मेरे पीर रूमी ने मुझे मस्जिद से सोना बना दिया ये जिन्होंने इस पाकिस्तान का सबर दिया शायर मुस्लिम फकरबा कहते हैं ये सारा फैज मेरे रूमी का है सवाल यह पैदा होता है किबाल और मौलाना रूम के दरमियान सात सौ साल का फर्क है कितना है? है। तो क्या हुआ रुहानियत में जब की कैद नहीं टाइम एंड स्पेस के असूलों से मावरा है रुहानियत लेना चाहें तो आप आज भी उसी तरह फैज ले सकते हैं जैसे रसूल पाक के पास बैठने वाले रहते थे

माँ बाप बहन भाई घर बार भा, बीवी बच्चे हर चीजों से ज्यादा मेरे साथ जब तो तक मोहब्बत नहीं है मुकम्मल तुम्हारा ईमान ना मुकम्मल हजरत बिलाल हबशी से कहा खाने काबे में चल के हजरत अजान बिलाल खाना काबा की छत पे खड़े हैं। आज भी आप सुन रहे हैं जब अजान देते हैं तो मुंह किबला शरीफ की तरफ होता है खाना तरफ

वो खुदा जो आसमानों में बसता है वो मेरे अंदर भी बसता है सुभान अल्लाह कभी आप खुद को तो ये बातें वो हैं इसको बदलना चाहिए बताना चाहिए और हमें अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पर फخر है हमें अहले सुन्नत को इस बात पे फخر करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें शिर्क और गुमराह से दूर रखा है शिरक से और बि से अल्लाह ने दूर।, दूर रखा है अल्लाह हमें शिरक के नज़दीक जाने ही नहीं देता और इन तक नहीं जाने देता यहाँ कोई नबी नहीं आए कोई साहबा नहीं आए यहाँ पर तो इस्लाम यहाँ कैसे आए इस्लाम को अरब के अंदर तो तारीख हमें बताती है गेउलिया क्राम तो सुहनतों से काबिजों से मोहब्बतों से यहाँ पर ये कुफरस्तान इस्लाम का गहवा वरना आज के मुसलमान मंदिरों में बैठे होते ढोलकियाँ लेकर मूर्तियों के सामने बैठे भजन गा रहे होते ये फैजान है और यह और यह का फैजान पाकिस्तान पाकिस्तान ये पाकिस्तान और यह का फैजान है कायदे आजम से पूछे कि औलिया ने उनका साथ कैसे दिया कायदे आजम की मैंने वो स्टेटमेंट पढ़ी है अगर ये आस्थान ये, ये खानक है और ये तमाम मेरा साथ ना देते तो पाकिस्तान कभी भी शर्मिंदा तवील न होकर में उन्होंने मुझे कहा तेरा खबूत मेरे पास पड़े तो ये बातें वो हैं जो हमारे स्टूडेंट्स को हमारे नौजवानों को हमारे जो यंग जनरेशन है उनको बतलानी चाहिए हमारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ वहाँ से ये बातें नहीं मिलती ये तारीखी रिस् हमारी किताबों के अंदर बंद पड़ा है उसको हम हाथ नहीं लगाना चाहते तो आपने मेरी बात पर सुना आपको बहुत सुन दिया कल जो मेरे तरह दरबार शरीफ पर रूहानियत एक प्रोग्राम होता है आप लाया डेढ़ घंटे का प्रोग्राम है हर इतवार को एवंज का बेटियों को बच्चों का भी होता है तो मोहब्बत ए रसूल इश्क ए रसूल ये प्रैक्टिकल का नाम है वाह ये किसका नाम है प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल का नाम है हज़ूर की अदाओं से मोहब्बत वाह हम उस नबी की उम्मत हैं जिन्होंने अपनी जान के दुश्मनों को भी माफ फरमा दिया सुभान तो। अल्लाह पत्थर मारे गए जादूगर कहा गया शायर कहा गया डंडे देकर मौके से निकाल दिया गया पर इतने लोगों से पता और जवाब में रहमत ही रहमत अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेल लगाया करते थे हमें भी लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए सुन्नत ए रसूल है ना अदाए महबूब है सुरमा लगाते थे कद्दू शरीफ खाते थे कलौजी के बारे में हुक्म है कि इसमें हर मर्द की शफा है सवाए मौत की मगर वही इसके तरफ रुजू करेगा जिसको रसूल पर एतबार होगा जिसको यकीन होगा रिपोर्टों पर डेस्टों पर डॉक्टरों फिजिशों पर हमें रसूल पर यकीन नहीं कलोजी का इस्तेमाल करके तो देखिए ना फरमाया कि मौत नहीं अगर तुम्हें आई हुई कोई भी, भी बीमारी तो है तो कलौजी में शफा मौजूद है ये रसूल पाक की जिंदगी के बहुत से पैलु है ये सारा कुछ मिलकर मोहम्मद की शख्सियत मुकम्मल होती है कहते हैं तो इसकी तरह क्यों करना चाहिए हमारे आधे मसाल हल हो जाएंगे पैसे भी बचेंगे जान भी छूटेगी डॉक्टरों से से, ये दवाइयों से तो नमाज जो है ये तो ये हजूर की अदाओं का नाम है तो हजूर की अदाओं से मोहब्बत होनी चाहिए हजूर तहजन भी पढ़ते थे हमें भी पढ़नी चाहिए हजूर सच बोलते थे